तो हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का मेरी नई वीडियो में। आज हम खेलने वाले चैंपियन एसएमपी में। और ये देख सकते हो हम शेडर्स के साथ खेल रहे हैं। देख सकते हो आप शेडर्स। चलो यहाँ से नीचे आ गए। और शेडर्स बहुत ही ओपी लग रहे हैं यार। थोड़े शाइनी लग रहे हैं, इसलिए ब्राइटनेस थोड़ी कम कर देता हूँ। रेंडर डिस्टेंस भी कम कर दिया है। चलो, तो गाइस आज कैसे भी हमें फ्लेम लगाना है। और ये स्वॉर्ड भी मैंने बना ली थी। और ये पिकैक्स में मैंने सिल्क टच हटा के फॉर्चून कर दिया था। बुक्स भाई, सब बुक्स ख़त्म हो गई मेरी, देखो। चलो, ये मेरा घर क्या लग रहा है भाई शेडर्स में। और एनविल भी बना लिया था एक। सारा आयरन ख़त्म कर दिया था। देखो, कोई आयरन नहीं, सिर्फ एक डायमंड बचा है। चलो, और गाइस आज हमें फ्लेम लगाना है बो में। अपने सिर्फ इन्फिनिटी है, लेकिन फ्लेम लगेगा तो भाई बहुत ही ओपी हो जाएगा ना, वो भी अच्छा हो जाएगा। और खुद पे एक एरो मार लेता हूँ। तो चलो, अभी हम एक्सपी फार्म में चलते हैं यार। नहीं, उस तरफ होगा, हाँ। एक्सपी फार्म में चलते हैं हम। भाई सच बताओ तो शेडर्स ओपी लग रहे हैं यार। वो बना लेते हैं पहले एक। चलो, अब देखते हैं एन्चेंटमेंट क्या आई है। कौन से एन्चेंटमेंट आएगी देख लेते हैं हम। ये फालतू का सामान रख देता हूँ पहले। बहुत बहुत ठीक है। चलो, कौन से एन्चेंटमेंट आएगी देखते हैं। वो तो आ गया है हमारे पास। ओ भाई, फ्लेम वन आ गई है। गाइस यार, क्या लक है मेरा यार। फ्लेम वन चाहिए थी, फ्लेम वन ही आ गई है। तो अब 30 लेवल करने के लिए मुझे जाना पड़ेगा एक्सपी फार्म। आपको तो पता ही है मेरा एक्सपी फार्म कहाँ है। तो गाइस जल्दी एसएमपी के मेंबर्स, सारे मेंबर्स एक साथ ऑनलाइन हो गए। और वॉर भी हो सकती है यार, क्योंकि पता ही है स्वराज और स्वरित की लड़ाई आपको। बड़ी वॉर हो सकती है, और उस वॉर में मुझे और आयुष को भी किसी की साइड लेनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि। तो गाइस मैं तो जाऊंगा स्वरित के साथ यार, क्योंकि स्वराज थोड़ा पीवीपी अच्छा खेलता है। तो स्वरित को हमेशा वो मारता है यार, इसलिए स्वरित के साथ मैं जाऊंगा। आयुष का तो पता नहीं, मेरे ख्याल से वो स्वराज के साथ जाएगा। तो तब तक के लिए एक्सपी फार्म में चलते हैं। ये देखो एक्सपी फार्म। डिफ़िकल्टी बढ़ा लेते हैं। चलो, मार देते हैं। अच्छी स्वॉर्ड है यार मेरे पास। शार्पनेस 3, अनब्रेकिंग 3, शार्पनेस 5 या फिर 4 चाहिए था यार। 3 ही मिल गया यार। चल रहने दे। गैस मैं आपको ज़ोंबी मार के मिलता हूँ। मार तो दिए है मैंने। चलो, आप देख सकते हो मेरे पास 33 एक्सपी हो चुकी है। 33। और ये लास्ट ज़ोंबी मारते हैं एक। और एक और मारे क्या? नहीं नहीं, चलो। साउंड प्रॉब्लम आ रहा होगा तो सॉरी गाइज। डिफ़िकल्टी कर लेते हैं नॉर्मल, इजी, आई मीन। चलो, यहाँ से विलेज के लिए चलते हैं जल्दी से यार, क्योंकि फ्लेम लगाना है हमें। फ्लेम नहीं, विलेज कहाँ पे था यार? ओरे भाई, 20% पावर लेफ्ट। विलेज कहाँ था यार अपना? वो उस साइड पे होगा, पीछे पीछे। हाँ, उसी साइड पे होगा। चलो चलते। 1 हिट है यार ये स्वॉर्ड, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये स्वॉर्ड काफ़ी रहेगी। और एक शार्पनेस 4 तो होना चाहिए, और फायर एस्पेक्ट भी होना चाहिए इस स्वॉर्ड में। तो अगले एपिसोड में मैं प्रिपरेशंस फॉर वॉर करते वक्त हम लगाएंगे थोड़ी एन्चेंटमेंट स्वॉर्ड को भी। चलो, अब जल्दी से करते हैं एन्चांट। पहले फूड खा लेता हूँ मैं। वो लैपिड्स और फ्लेम कर देता हूँ अब। ओह भाई साहब, पावर 4।
माय गॉड, पावर 5 आ जाता तो क्या ये था यार नसीब, लेकिन 4 ओपी इन द चैट। अब ये वो मिक्स करते हैं दोनों, एक्सपी कॉस्ट 10 बहुत है यार, उल्टा करते हैं उल्टा, ऐसा कम आता है गाइज, हाँ देख लेना करने से पहले। बो का नाम भी रखते हैं आइकॉनिक बो, वैसे मैं हूँ आइकॉनिक ओम, तो आइकॉनिक बो मेरा बो है, पता चलना चाहिए ना एसएमपी मेंबर्स को भी। एम लिख देता हूँ, फिर वो फॉन्ट अच्छा आता है, हाँ ओपी एक्सपी कॉस्ट 9 चल। अगर हम सीधा करते तो 11 आ जाता, देखो भाई क्या फॉन्ट आता है। चलो मुझे तो लगता है यार वॉर में स्वराज और आयुष एक साइड पे होंगे और सुरित और मैं एक साइड पे, क्योंकि मेरे और स्वराज की तो पहले से ही नहीं है, मतलब मेरे और स्वराज की हमेशा लड़ाई होती है यार, और सुरित की और स्वराज की पहली बार लड़ाई हुई है कि भाई भाई है दोनों भाई। चलो अब आयुष के ऊपर है कि वो किसकी साइड लेगा, मेरी साइड तो फिक्स है। चलो भाई, पार्कोर घर में कर रहा हूँ यार मैं, क्या है ओपी इन द चैट गाइज फ्लेम बो। और गाइज 20 सब्सक्राइबर्स का गोल कंप्लीट कर दो। तो गाइज मैं आ चुका हूँ यहाँ पर ऊपर, और आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय यार, लव यू ऑल। एक बो शॉट मार लेता हूँ। भाई साहब क्या कर रहा हूँ यार। ओके, ये शेडर्स के साथ माइनक्राफ्ट कैसा लगता है, माइनक्राफ्ट 0.14.3 ओपी लगता है मुझे तो, देखो ना भाई क्या लग रहा है। तो गाइज आज हमने बो एन्चांट किया, और अगले एपिसोड में स्वॉर्ड का देखेंगे। तब तक के लिए मैं आपसे कहना चाहूँगा लाइक करो यार, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, और तब तक के लिए बाय बाय, लव यू ऑल गाइज एंड पीस आउट।